हेलो एसी टेक्नीशियन। आज हम जानेंगे ब्लू स्टार में F2 एरर के बारे में। F2 एरर किस लिए आता है, क्या प्रॉब्लम हो सकती है F2 एरर से। तो F2 एरर आने का मेन रीज़न है कूलिंग कोयल सेंसर फॉल्ट होना, या कोई तार कट जाना, या पिन लूज हो जाना। मेरे इस एसी में ये पिन लूज थी, इसलिए F2 एरर आ रहा था। मैंने पिन को बाहर निकाल के वापस लगाया तो F2 एरर का सॉल्यूशन हो गया। नई नई वीडियो की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।